all one. And when we are all one, whether you call it a Bharatiya Rashtra or an Indian Rashtra or a Hindu Rashtra, whatever you call it, whether irrespective of your religion, our culture is the same, our heritage is the same. What is Babur? Babur is not even looked upon as a saint or as a peer by the Muslim community. Hindu samaj ke saath bada bhayankar discrimination hua hai. Some smart person says that all that you need to do is open the gate and Hindus will be happy. यही भारत का सबसे विवादास्पद स्थल है। यहां कभी बाबरी मस्जिद खड़ी थी। 1528 में मुगल सम्राट बाबर के सेनापति मीर बाकी ने मस्जिद को बनवाया, लेकिन हिंदुओं के एक वर्ग के अनुसार उसने मस्जिद का निर्माण 11वीं शताब्दी में बने राम मंदिर को तोड़कर किया था। ये मस्जिद तभी से कुछ हिंदुओं के आंख की किरकिरी ही बनी रही। नतीजा, शताब्दियों से चला आ रहा टकराव का काला इतिहास, अनेक आंदोलन, कई मुकदमे, खूनी दंगे और देशव्यापी राजनीतिक उथल पुथल। 22-23 दिसंबर 1949, दर्ज एफआईआर के मुताबिक मस्जिद के बाहर रखी कुछ मूर्तियों को रहस्यमय ढंग से मस्जिद में रख दिया गया। उसके बाद नमाज का बंद कर दिए जाना, वहाँ मूर्तियों का रखा जाना, ये तो साबित कर रहा है ना कि मुसलमानों के साथ सरासर ये नाइंसाफी हुई है। इसको केवल मंदिर मस्जिद विवाद के नाते नहीं देखा जाना चाहिए, इसकी पृष्ठभूमि विदेशी आक्रमण की है। जिस तरह से आप शकों के, हुणों के या आर्यों के, या ये मानकर कि वो सब हमारे ही लोग थे, उनकी परंपराओं को स्वीकार करते हैं, तो आपको ये इतिहास भी स्वीकार करना पड़ेगा। फिर विवाद, फिर मुकदमा, नतीजा, अदालत के आदेश से मस्जिद पर ताला लगा दिया गया। मुकदमों और कानूनी दाव पेंचों का सिलसिला चलता रहा। हिंदुओं ने मस्जिद की जमीन पर दावा किया, मुसलमान चाहते थे कि मस्जिद उनके लिए खोल दी जाए। जिसकी अपनी रीढ़ की हड्डी है, वो उस मंदिर को दोबारा बनाएगा और शत्रु हमलावरों के प्रतीक चिन्हों को नष्ट करेगा। संघ संप्रदाय के लोग इस बृहत हिंदू समाज में अल्पसंख्यक हैं और इसलिए वो दूसरे प्रकार के अल्पसंख्यकों से होड़ करते हैं। We are all one, and when we are all one,
whether you call it a Bharatiya Rashtra or an Indian Rashtra or a Hindu Rashtra, whatever you call it, whether irrespective of your religion, our culture is the same, our heritage is the same. And Akbar is part of your culture and Ram is also part of your culture. Taj Mahal is part of your culture and the great Nalanda is also part of your culture. Babur is not part of your culture. Babur was a foreign invader. He may have been a Muslim. But the fact that he was a Muslim doesn't tie you to him. You belong to India. And because you belong to India, whether you believe that Ram was God incarnate, or Ram was only a historical figure, or Ram was only a mythical, legendary hero, whatever you believe, irrespective of that, Ram is part of our great Indian cultural heritage. So I would expect every Indian patriot, every Indian citizen, irrespective of the fact whether he's Hindu or Muslim or Parsi or Christian, to be proud of belonging to it. What is Babur? Babur is not even looked upon as a saint or as a peer by the Muslim community. It is called Babri Masjid only because it was constructed by the order of Emperor Babur. That is all. But in Islam, all mosques are equal in status. All mosques are equally sacred. So it is not for us to prove whether Babri Masjid is important to us. It is for the Vishwa Hindu Parishad to prove that Babri Masjid really stands on the birth site of Lord Rama, which they have not been able to prove. आज 41 वर्ष हो गए हैं, वहाँ केस भी चलता है, मगर जन्मभूमि पर मंदिर नहीं बन सका है। तो ये जो है तुष्टीकरण की नीति, इसमें से हिंदू समाज के साथ बड़ा भयंकर डिस्क्रिमिनेशन हुआ है। और हम ये समझते हैं कि जहाँ हिंदू समाज के साथ डिस्क्रिमिनेशन होता चला जा रहा है, वो सेक्युलरिज्म नहीं है। हमारा जो सेक्युलरिज्म है वो मुस्लिम संप्रदाय की ओर भयानक रीति से झुका हुआ है और ये चल नहीं सकेगा इस देश के अंदर। इसके बड़े दुष्परिणाम होंगे, इसकी बड़ी प्रतिक्रियाएं देश के भीतर होंगी और वही प्रतिक्रियाएं आज दिखाई दे रही है इसका। For some time, particularly in the Hindu community, that Muslims are being pampered in India and the government goes out of its way always to please them because they constitute a big vote bank. And although they may make fundamentalist claim, even then you succumb to it and surrender because you think this will please them. And the Hindu crowd has been feeling, those who believe in the Hindu religion, have been feeling that they must find some way of retaliating it. Politically, they could not find any way. And therefore, they thought that the best way to do is to rely on religious sentiments. That we do not want the mosque to be demolished.
the Babri Mosque to be demolished. That is position number one. Then at the same time, we have said that we would also like that the Hindu sentiment to have a temple dedicated to Lord Ram should also be respected. But देखिए दो काम नहीं हो सकते. मुसलमानों को खुश करो. ये कैसे हो सकता है कि मुसलमानों को खुश करें और हिंदुओं को भी खुश करें? ये नहीं संभव हो सकता. श्री राम जन्मभूमि के निर्माण का पवित्र कार्य पूर्व घोषणा अनुसार पूर्व निर्धारित तिथि मार्ग शीर्ष शुक्ल द्वादशी तदनुसार दिनांक 6 दिसंबर 1992 के मध्यान्ह 12:15 पर शुभ मुहूर्त में प्रारंभ करने की घोषणा करता है. जय श्री राम, जय श्री राम. 6 दिसंबर 1992. हजारों कार सेवकों का हुजूम अयोध्या में इकट्ठा हो चुका था. उन्माद अपनी चरम सीमा पर था. उधर राज्य में कल्याण सिंह की तत्कालीन सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को भरोसा दिलाया था कि विवादित ढांचे पर कोई आंच नहीं आएगी. मैं अपनी कुर्बानी देने के लिए आया हूं, लेकिन पर जमीनी हालात कुछ और ही थे. बल्लभ, हथौड़े, बर्छे, भाले, तलवारें, कार सेवक पूरी तरह से हथियार बंद थे. जाहिर है उनका एक ही मकसद था. कार सेवकों के जत्थे पुलिस के सुरक्षा घेरों को रौंदते कुचलते मस्जिद के गुंबद तक पहुंच गए. कुछ ही देर में इन कार सेवकों ने मस्जिद के ढांचे को ढहा दिया. कट्टरपंथी हिंदुओं ने इसे विजय दिवस कहा. मुसलमानों के लिए ये एक दुस्वप्न का साकार रूप था. धर्म निरपेक्ष भारत स्तब्ध रह गया. देश में जगह जगह हिंदू मुस्लिम फसाद भड़क उठे और फिर मुंबई में हुए बमों के धमाके. बारूद में जैसे चिंगारी पड़ गई. मुंबई महानगरी धू धू कर चल उठी. तबाही और मौत का नंगा नाच चला. दंगों में लगभग 1200 लोग मारे गए. Necessary to demolish that mosque. For 500 years it has been there. Let it be there. Along this you can build a huge temple and let a Muslim lay the foundation. You see, that will be more lasting. You see, then it will become a symbol of Hindu-Muslim unity, of secularism and all, and it's possible. We are not saying that there should be no temple. What we are saying is that, firstly, that let it be this particular site, let it be a national monument. देखिए, मैं इमाम हूँ, तो वही बात कहूँगा तो मजहब के दायरे में आएगी. मस्जिद मस्जिद है और मस्जिद को मस्जिद की हैसियत से अलग करना यह हमारे मजहब के खिलाफ है. गिरफ्तारी के लिए तैयार हूँ. मैं तो शांतिपूर्ण ढंग से अयोध्या जाना चाहता हूँ, लेकिन सरकार ने रोक दिया. मगर हमने सब लोगों ने कसम खाई है कि जब तक वहाँ से राम जन्मभूमि का निर्माण नहीं होगा तब तक यहाँ से वापस नहीं जाए. जैसे भी गवर्नमेंट हमें छोड़ेगी हम सीधा अयोध्या की ओर कूच करेंगे और वहाँ से मंदिर बना के ही वापस आएंगे. दुनिया की कोई ताकत इसको रोक नहीं सकती.
does not have a right to the land on which it intends to build, then I think it is not only the right but the duty of the state government to ensure that there is prevention of such an attempt. Nobody is questioning the divinity of Rama, that he was an avatar. That is a question of faith. Nobody is even questioning whether Ayodhya is the Nagari of Rama, which is again a question of faith. But surely the entire land of Ayodhya cannot be the birth site of Lord Rama. The question is very precise. The crux of the dispute is that the Vishwa Hindu Parishad says that the heart of the proposed temple must be exactly where the pulpit of the Babri Mosque is. Because according to them, it is that exact spot which is the right, which is the true birth site of Lord Rama. But of that there is no proof. देखिए ये तो आज प्रूव करना तो असंभव है कि वहां राम का जन्म हुआ था. दुनिया में बड़े बड़े महापुरुषों के जन्म स्थान हैं, जैसे मदीना में पैदा हुए थे मोहम्मद साहब, या बेथलियम में जीसस क्राइस्ट हुए थे, लुम्बिनी में हमारे महात्मा बुद्ध हुए थे, ननकाना साहब में नानक हुए थे. ये सभी स्थान ट्रेडिशन से, परंपरा से जो लोग स्थान मानते आ रहे हैं, लोगों ने सबने उसको स्वीकार कर लिया है कि यही स्थान है यहाँ पैदा. उसके लिए कोई आप आज प्रमाण नहीं प्रस्तुत कर सकते. कोई अदालत ये फैसला दे कि मक्का नहीं है, मोहम्मद साहब नहीं है, खुदा नहीं है और कुरान शरीफ भी नहीं है, तो इसको कोई मुसलमान मानेगा क्या? वैसे ही कोई अदालत ये कह दे कि ये अयोध्या नहीं है, ये राम जन्मभूमि नहीं है और भगवान राम भी नहीं थे, तो इसको हम कैसे मान सकते हैं? इसलिए जहां तक अदालत का सवाल है, वो मस्जिद मंदिर का निर्णय कर सकता है, लेकिन राम जन्मभूमि यही है, इसका धर्म ग्रंथ हमारा वेद निर्णय करता है और वेदों के धर्म ग्रंथों के विद्वान धर्माचार्य निर्णय देते हैं. यूपी के चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर के जो बयान इस सिलसिले में आ रहे हैं कि हम इस मस्जिद को नहीं तोड़ने देंगे चाहे कुछ हो जाए, अगर टेबल टॉक के लिए विश्व हिंदू परिषद के लोग तैयार होते हैं या अदालत के फैसले को मानते हैं तो वो ये माने, लेकिन हम उसको नहीं तोड़ने देंगे, तो हम इससे बिल्कुल मुतमईन हैं. यूपी के चीफ मिनिस्टर का जो अब तक का रवैया है, हम समझते हैं कि जो हम करना चाहते थे अब हमें करने की जरूरत नहीं है जब गवर्नमेंट अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर रही है. बहरहाल हम चाहते हैं कि भाई देखिए मस्जिद मस्जिद रहे, जैसे प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा, मस्जिद मस्जिद रहे, मुसलमानों को कब्जा मिले और उसके साथ मस्जिद से आगे फासले पर कोई जमीन ऐसी हो जो मुतनाजा है. मुसलमान कहते हैं हमारी है, वक्फ बोर्ड कहती है हमारी है, अगर वो ये कोई तजवीज रखे कि साहब हम मस्जिद से इतने दूर फासले पर बनाना चाहते हैं, मस्जिद अपनी जगह मस्जिद रहेगी और उसको हम छेड़ेंगे नहीं, मुसलमानों के हवाले हम कर देंगे, तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इस पर गौर किया जा सकता है. प्राइम मिनिस्टर या हुकूमत मुसलमानों से रिक्वेस्ट कर सकती है, दरख्वास्त कर सकती है, भाई आपकी जमीन है, आप इस पर गौर कर लीजिए, इसको अगर हो सकता है तो इसको क्योंकि बड़े भाई हैं उनके हवाले करके इनको मंदिर के लिए, कि प्राइम मिनिस्टर की तजवीज है मेरी नहीं है. भगवान राम के मंदिर तो बहुत से हैं, हजारों मंदिर देश में होंगे, तो फिर कोई एक और मंदिर बनाने से तो कोई मतलब नहीं. महत्व तो उस स्थान का है जहां वो पैदा हुए थे. देखिए अब हिंदू समाज खड़ा हो गया है और बड़ा भारी हिंदू अपसर्ज पूरे भारत में है आज. मैंने आप कल्पना नहीं कर सकते कितना बड़ा अपसर्ज है इस समय जन्मभूमि के बनाने के लिए. लाखों करोड़ों लोग जो हैं इस आंदोलन के अंदर शामिल हो गए और इसलिए मंदिर तो ये बनेगा. ये जो कह रहे हैं कि मां मस्जिद है और वो दोनों मिलकर के बनाए जाएं, ये बिल्कुल कल्पनाएं, थोथी कल्पनाएं हैं, इसे नहीं चलेगा. Today the Babri Masjid is demolished, India shall not be the same again. It is not that the Muslim community would suddenly rise in revolt, but the wound caused will not heal. And they would realize that all this business of a secular state is nothing more than a window dressing, nothing more than a political farce, that it means nothing, that really we are second-class citizens, that we are a conquered people. देखिए हम न्याय की बात कर रहे हैं, हम मक्का में जाकर नहीं बना रहे हैं जन्मभूमि और न मक्का में हम बनाएंगे. हम जन्मभूमि पर जन्मभूमि बनाएंगे, उसको इनकी ताकत कोई नहीं जो रोक सके. और इनको लगता है अगर भारत में हम गुलाम जैसा जीवन बिता रहे हैं
भाई ये तो दोनों हमारे देश की सीमाएं खुली हुई देश को छोड़कर चले जाए। हमें ऐसे लोगों की जरूरत नहीं, हम देश में शांति के साथ रहना चाहिए, बहुत शांति के साथ रहना चाहिए, और हम शांति के साथ जबरदस्ती भी रहना चाहेंगे। हुकूमत को ये एहसास दिलाना था कि अगर दूसरी फोर्सेज इस मुल्क में हैं, तो हम भी इस तरह की प्राइवेट आर्मी बना सकते हैं। भाई मस्जिद की जगह तो मस्जिद ही होनी चाहिए, और रही है मंदिर, मंदिर दूसरी जगह बना दिया जाए, इसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मगर ये जो विश्व हिंदू परिषद कह रही है कि जो राम का जन्म हुआ था उसी स्थान पर हुआ था, और राम कहीं बनाना है तो कोई मकसद होगा नहीं, क्योंकि राम का जन्म क्या इसमें जंगल में होया था, कोई अच्छी जगह पर होना चाहिए था, जैसे कि कोई अच्छी कोई हवेली है या कोई अच्छा मकान है या कोई अच्छी कॉलोनी है। ये थोड़ा ही कि ऐसी जगह राम का जन्म होने को था जो कोई बियावान जंगल जैसा, तो वहाँ तो मस्जिद है और मस्जिद रहेगी। नहीं मस्जिद तो थी मतलब, लेकिन मस्जिद तो तोड़वा के मंदिर तोड़वा के मस्जिद बनी है, क्योंकि मतलब मुसलमान ने कभी हिंदुओं का मतलब आदर तो किया नहीं, भावनाओं का मुसलमान कभी हिंदुओं की भावनाओं का आदर तो किया नहीं है, और वही आज भी कर रहे हैं। कभी उन्होंने मतलब हिंदू को अपना भाई नहीं समझा, मतलब मानते तो हैं, आपस में कहते हैं कि हम भाई भाई मानते हैं, हिंदू और मुसलमान दोनों भाई भाई हैं, लेकिन भाई भाई नहीं, मतलब मानसिक तौर पर नहीं, मतलब भाई भाई मानते, दिली तौर पर नहीं कहते कि हम भाई हैं। कभी भी मुसलमान ने जो गाय गौ जिसको कहते हैं हिंदू लोग पूजते हैं, लेकिन मुसलमान उसको मारने बहुत खुश होते हैं, कभी किसी मुसलमान ने ये नहीं कहा होगा कि इसे गलत होता है, मुसलमान ये जो कर रहे हैं हिंदू की भावनाओं को ठेस पहुंचेगा, ऐसा काम नहीं करना चाहिए, वो कभी नहीं सोचते मुसलमान। अगर ऐसा सोचते तो मतलब ऐसी भावना आज ऐसी बात आती ही नहीं। हिंदू परिषद वाले ये चाहते हैं कि भाई मस्जिद हटके हम मुसलमानों के लिए दूसरी जगह दे देते हैं मस्जिद बनाने के लिए, तो मेरे तो कहना यही है कि अगर हम ये कहें कि विष्णु देवी का मंदिर हटा के हम हिंदुस्तान की ऐसी अच्छी जगह पे मंदिर की जगह दे देते हैं मुसलमान सब, और सोने का मंदिर तामीर करा देते हैं, तो हिंदू मानेंगे इस बात को? कभी भी नहीं मान सकते। तो ऐसे ही हिंदुस्तान का जितना भी मुसलमान है, खाली हिंदुस्तान का, बाहर वालों से हमारा कुछ नहीं लेना देना, क्योंकि हम यहीं पैदा हुए हैं, हमको यहीं से मतलब है, अपनी ज़मीन से, अपनी माँ से मतलब है, हमें दूसरों की माँ से कोई मतलब नहीं है। तो हम तो यही चाहते हैं कि मस्जिद भी वहीं रहे, और वहाँ मंदिर नहीं है, ये तो इन्होंने जालसाजियाँ करी हैं, वहाँ मूर्ति रख के पूजा पाठ कराइए, समझे, उसके बराबर में मंदिर बना देना चाहिए उनको, चाहे उससे चौगनी जगह में बना दें मंदिर को, हम तो यही चाहेंगे। अगर उन्होंने मस्जिद को छेड़ा तो पूरे हिंदुस्तान में कत्ले आम हो जाएंगे, हाँ जहाँ मुसलमान कम है वहाँ तो मुसलमान को मारेंगे वो मिल के सारे के सारे, अगर ज़्यादा हैं हिंदू वहाँ, और जहाँ हिंदू ज़्यादा हैं वहाँ वो जहाँ मुसलमान ज़्यादा हैं वो हिंदुओं को मारेंगे, तो ये कब तक चलेगा मारा काटियों का हिसाब किताब, मैं तो ये जानना चाहता हूँ। All one, and when we are all one, whether you call it a Bharatiya Rashtra or an Indian Rashtra or a Hindu Rashtra, whatever you call it, whether irrespective of your religion, our culture is the same, our heritage is the same, and Akbar is part of your culture, and Ram is also part of your culture. Taj Mahal is part of your culture, and the great Nalanda is also part of your culture. Babur is not part of your culture. Babur was a foreign invader. He may have been a Muslim, but the fact that he was a Muslim doesn't tie you to him. You belong to India, and because you belong to India, whether you believe that Ram was God incarnate, or Ram was only a historical figure, or Ram was only a mythical, legendary hero, whatever you believe, irrespective of that, Ram is part of our great Indian cultural heritage. So I would expect every Indian patriot, every Indian citizen, irrespective of the fact whether he is Hindu or Muslim or Parsi or Christian, to be proud of belonging to it. So it is not for us to prove whether Babri Masjid is important to us. It is for the Vishwa Hindu Parishad to prove that Babri Masjid really stands on the birth site of Lord Rama, which they have not been able to prove. हाँ तो हम तो ये कहते हैं कि मस्जिद बनो चाहे मंदिर बनो, मस्जिद है तो मस्जिद को रहने दें और मंदिर है तो मंदिर को रहने दें, जो जिसकी जो चीज है उसको मिल जानी चाहिए, और फिर पूजा तो मंदिर में भी होती है मस्जिद में भी होती है, और मंदिर तो यहाँ भी बतेरे खाली रहते हैं, यहाँ ही कोई उनसा कोई जाता कोई, ये तो एक जबरदस्ती वाली बात है कि
साहब मंदिर पे वहीं पूजा करने के लिए जाएंगे। यहाँ पे मस्जिद इतनी है, यहाँ कोई नमाज पढ़ने के लिए नहीं जाता। मगर जो इमाम साहब कह रहे हैं कि मस्जिद तो मस्जिद ही रहेगी और बन के ही रहेगी। अब साहब ये तो नेता लोग ही समझे इस बात को, वे लोग तो अपने घरों में बड़े बड़े आदमी हैं, अपने घरों में बैठे हुए हैं। गरीब आदमी की मुसीबत है जो कॉलोनियों में रहते हैं, जहाँ हिंदू कम है मुसलमान ज़्यादा है वहाँ उनको डर है, जहाँ मुसलमान कम है हिंदू ज़्यादा है तो वहाँ उनको डर है। दोनों तरफ से दोनों दिलों में दहशत घुसी हुई है। और गाँव में तो साहब बहुत बुरा हाल, हम लोग अपनी बहन माओं को बहनों को अपने बच्चों को यहाँ ले आए तो यहाँ भी डर लगता है। आप मुझे बता रही थी कि आप बुलंदशहर से क्यों आए, गांव से क्यों आए? वहाँ पे लड़ाई चल रही थी, गांव वालों ने परेशान कर दिया हमको, इसलिए भैया के पास चले आए। मुसलमान इन दो लोग की मुसलमान लड़ाई हो गई थी वहाँ पे। किसके ऊपर लड़ाई हुई थी? बाबरी मस्जिद के ऊपर हिंदू जो झगड़ा कर रहे थे वहाँ पे। क्या कह रहे थे हिंदू? ऐसे कर रहे थे कि हम इनको मारेंगे, हम इनको करेंगे, चले आए हम इसलिए भैया। तो ये सब जो भी करा रहे हैं नेता करा रहे हैं, ये नेताओं का झगड़ा है। झगड़ा होने से क्या होगा कि मजदूर आदमी का नुकसान होना है और किसी का नहीं होना। इनमें मरेगा कौन? मजदूर मरेगा। क्यों? कि ना तो वो मजदूरी कर सकता है, ना घर में चैन से रह सकता है, रात को पहरेदारी देनी और दिन में उसको नींद आएगी तो ना वो काम कर सकता है, काम से बेकार हो जाएगा और ना वो कहीं का रहना का। मस्जिद है और मंदिर है, तोड़ के दोबारा बना लिया जाएगा। उसके अलावा अब हमारे और तुम्हारे आपके जो दिल मिले हुए हैं इनमें ठेस पहुंची, ये फट जाएंगे, ये कैसे मिलेंगे? मिल सकते हैं कभी? कभी भी नहीं मिल सकते।